क्या आप जानते हैं स्तनधारी की तुलना में पक्षी की क्यों होती है लंबी उम्र? हमारे पालतू जानवरों में कुत्ता, बिल्ली और खरगोश भी आते हैं और तोतो, कबूतर और चिड़िया भी आती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इनमें से कुत्ता, बिल्ली और खरगोश, तोतो, कबूतर और चिड़िया की तुलना में कम जीते हैं? वैज्ञानिक बताते हैं कि पक्षी अक्सर 20 से 80 साल तक जीवित रह सकता है, जबकि कुत्ते और बिल्ली केवल 20 साल तक जी सकते हैं। शोधकर्ताओं ने इस बात का पता लगाने के लिए पक्षियों और स्तनधारियों में आए ऑक्सीडेटिव तनाव की जांच के साथ ही शरीर के आकार में बदलाव की भी जांच की। आए ऑक्सीडेटिव तनाव मनुष्य में तो शराब के उपयोग, धूम्रपान और कुछ दवाओं के माध्यम से बनता है। यही तनाव पशु पक्षियों में भी पाया जाता है, जिसमें कोशिका झिल्ली का स्थिर करने के लिए कोशिकाएं अधिक ऊर्जा का उपयोग करती है। यह तनाव जल्दी उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को पूरा करता है। शोधकर्ताओं ने शोध के बाद पाया कि स्तनधारियों की तुलना में पक्षियों में ऊर्जा की खपत, एंटी ऑक्सीडेंट और लिपिड के टूटने की सेलुलर दर काफी कम थी।